हेलो दोस्तों, तो आज की वीडियो में हम दो कफ सिरप्स के बारे में बात करेंगे, जिसमें एक सूखी खांसी के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, तो दूसरी गीली वाली खांसी यानी बलगम वाली खांसी के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। रेक्सकोव डीएक्स सूखी खांसी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, वहीं पे बायोकोव बीआर जो है वो गीली वाली खांसी के लिए यानी बलगम वाली खांसी के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। ये बलगम को पतला करके बाहर निकालने का काम करती है। इसको लेने का सादा सिंपल तरीका 5-5 ml सुबह शाम लेना होता है। बाकी डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें इसको लेने से पहले। इसी के साथ में वीडियो हेल्पफुल हुआ हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें।